सखियां कहने लगी तुम राधा राधा जपत हो, ताई से द्वारिकाधीश भगवान लौट के ना आता। अब तुम्हें राधा को नाम न लेके कन्हैया की आवाज लगाओ, द्वारिकाधीश को बुलाओ। अगर तुम मन से एक बार बुलाओगी तो हमारे श्याम सुंदर आ जाएंगे। कौन कौन चाहता हमारे द्वारिकाधीश भगवान आए? सब चाहते, तो ऐसे तो हम ना आएंगे। भगवान की तो छोड़ा, ऐसे तो सुनाओ पड़ोसी ना आए हो। ऊपर हाथ करके गोपी कहने लगी है, अगर मैं ये जानती कि श्याम चले जाएंगे लौट के नहीं आएंगे तो मैं क्या करती। ए